हाय दोस्तों, मैं हूं कुर्बान अली खान और केके टेक्निकल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा अपने नाम का रिंगटोन कैसे बनाते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कैसे अपने नाम का रिंगटोन बनाते हैं और फिर कैसे उसे डाउनलोड करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप जो भी ब्राउज़र यूज करते हैं उसे इस्तेमाल करना पड़ेगा, या फिर आप क्रोम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्रोम पे क्लिक करेंगे। क्रोम पे क्लिक करने के बाद अब हम यहाँ पे टाइप करेंगे FDMR। टाइप करने के बाद अब हम इसे सर्च कर देंगे। तब हमारे सामने कुछ इस तरह पेज खुलेगा। तो अब हम क्या करेंगे, ऊपर देखिए टॉप पे जो लिंक आ रहा है नेम रिंगटोन, अब हम उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह पेज खुलेगा। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ देखिए कस्टम सर्च लिखा आ रहा है। अब आपको क्या करना है, अपना नाम या फिर अपना निक नेम या फिर अपने चाहने वाले किसी का नाम यहाँ पर टाइप करना है। तो मैं मेरा नाम लिख देता हूँ कुर्बान, और फिर इसे हम सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह पेज खुलेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ जो नाम सब दिया गया है उसमें से आपको जो पसंद लगे अपना नाम उसे चूज कर सकते हैं। जैसे यहाँ लिखा है कुर्बान हुसैन, प्लीज़ पिकअप द फोन। मोहम्मद कुर्बान, आपका फ़ोन बज रहा है। हेलो मिस्टर कुर्बान, समबडी इज कॉलिंग यू। तो ये वाला मुझे अच्छा लग रहा है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस तरह पेज खुलेगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसे स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे जाएंगे। थोड़ा नीचे जाने का यहाँ देखिए डाउनलोड लिखा हुआ है, जो ग्रीन कलर का लिंक है। अब हम उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करने के बाद अब हम क्या करेंगे, थोड़ा वेट करेंगे। देखिए हमारा रिंगटोन डाउनलोड हो गया है। अब मैं आपको बजा के सुना रहा हूँ, देखिए ये किस तरह का बजेगा। फोन, हेलो मिस्टर कुर्बान, somebody is calling you, please pick up the phone. हेलो मिस्टर कुर्बान, somebody is calling you, please pick up the phone. हेलो मिस्टर कुर्बान, somebody is calling you, प्लीज पिक अप द फोन। तो अब हम क्या करेंगे, साइड में देखिए एरो मार्क है, उस पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेंगे। ये देखिए हमारा फाइल डाउनलोड हो गया है। हेलो मिस्टर कुर्बान। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कर दे, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें और भी इस तरह की वीडियो बनाने की इंटरेस्ट होती है। तो प्लीज़ लाइक कर दे और इस वीडियो के नीचे दिए गए रेड कलर के बटन को दबा के सब्सक्राइब कर दे, और उसके बगल में दिए गए इस बेल आइकन को दबा दे, ताकि मेरी हर वीडियो के अपडेट आप पा सके। तेरी वॉक तेरी टॉक बड़ी ग्रैंड, वॉक तेरी टॉक बड़ी ग्रैंड, तू नीरी फैशन कुड़िए, तेनू वेख वेख चलदे ने ब्रांड, तू नीरी फैशन